सर्दियों में वायु में शीत गुण के कारण रुक्षता आ जाती है। इस रुक्षता की वजह से हमारे शरीर में 2 मुख्य रोग हो जाते हैं, एक श्वसन संबंधी रोग, दूसरा स्किन संबंधी रोग। जो श्वसन संबंधी रोग है उसमें मुख्यतः सूखी खांसी होना या सुबह के समय नाक से खून आना, ये एक आम बात देखी गई है। इससे बचने के लिए हमें नाक में 2-2 बूंदें अणु तेल की सुबह नाश्ते के बाद और रात को सोने से पहले 2-2 बूंदें अणु तेल की डालनी चाहिए। इससे पूरे म्यूकोजल लेयर में एक मॉइस्चर मेंटेन रहता है और सूखी खांसी से निजात मिलती है और नाक से खून वगैरह नहीं आता है। लेकिन एक बात का हमें ध्यान रखना है कि यही यदि बच्चों में इस अणु तेल का उपयोग करना है तो चिकित्सक की सलाह के बगैर हमें नहीं करना है।